मनुष्य के बाद सबसे ज़्यादा समझदार प्राणी डॉल्फिन मछली है। फैक्ट नंबर 4, धमाल ऐसी मूवी थी जिसमें कोई हीरोइन नहीं थी। फैक्ट नंबर 3, नेपाल के फिल्म इंडस्ट्री को कॉलीवुड कहा जाता है। फैक्ट नंबर 2, ये है दुनिया का सबसे बड़ा खरगोश। इस खरगोश का नाम है फ्लेमिश जायंट, जो कि कुत्ते से भी बड़ा दिखता है। फैक्ट नंबर 1, ट्विटर का जो लोगो है, इस लोगो में लहरी नाम का पक्षी है। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।